हे गाइस, ये BMW 3 सीरीज इंजन है, डीजल इंजन। कस्टमर का कंसर्न था इंजन में आवाज़ आ रहा है। हमने इसका सब किट खोला, इसके सब चेन के गाइड टूट गए हैं। चेन के गाइड टूटने की वजह से पूरा इंजन साउंड कर रहा था, चेन आवाज़ कर रहा था। अब इसका चेन रिप्लेस करेंगे विथ टेंशनर गाइड। ये है इसका टाइमिंग, ये 2 कट, ये एक साइड 2 कट है, एक साइड 1 कट, वो दोनों बीच में रहेगा। और इधर का फ्लाईव्हील का, ये फ्लाईव्हील बैठेगा लॉक। ये फ्लाईव्हील पूरा अपने कट टू कट में बैठेगा। ये फ्लाईव्हील पूरा कट टू कट बैठ जाएगा। उसके बाद ये इसका यहाँ से एक एलंकी डाल के ऐसा आगे से, फिर ये पीछे से यहाँ से ये जो चेम्बर का है इसके अंदर से एलंकी जाके इसमें लॉक हो जाएगा।